अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो मेरा नाम मलिक राशिद और मैं यहाँ पे आया हुआ था अपने गांव में कुछ दिनों से। तो मैंने सोचा है कि चल आपको अपना गांव दिखाता हूँ और जो छोटा सा मेरा बिजनेस यहाँ पे मैंने स्टार्ट किया था डेयरी फार्मिंग का, और वो भी दिखाता हूँ, और गॉड फार्मिंग का बिजनेस जो था वो भी दिखाता हूँ आपको। और गाँव में जो खूबसूरत पॉइंट है वो भी आपको विजिट कराते हैं। तो आज चले मेरे साथ में देखते हैं। फार्म बना हुआ है बिल्कुल जमीनों के अंदर है।